Reparo. We fix you flow. वेलकम टू रिपेरो मल्टी ब्रांड कार सर्विस सेंटर। आज हमारे पास एक कार आई है इको स्पोर्ट्स, फोर्ड इको स्पोर्ट्स। उसमें कुछ कस्टमर का कंप्लेन है, फ्रंट से कुछ साउंड आ रहा है व्हील से। तो हम लोग आज उस पर काम करेंगे। मैकेनिक ने अभी टेस्ट ड्राइव लिया है, उसमें कुछ हमिंग साउंड है, बेरिंग उसने डिटेक्ट किया मैकेनिक ने, बेरिंग का साउंड है। तो हम लोग फ्रंट व्हील बेरिंग आज चेंज करेंगे। उसके बाद एक बार फिर से टेस्ट ड्राइव लेंगे, देखते हैं क्या होता है। मैकेनिक ने बेरिंग चेंज किया है और टेस्ट ड्राइव लिया है, सारा साउंड चला गया है और अभी बिल्कुल कार ओके है, स्मूथ है। तो और कुछ इलेक्ट्रिकल इशू भी हम लोगों ने डिटेक्ट किया था, उसको भी रिजॉल्व किया है। अभी तो परफेक्टली ओके है कार। अभी कस्टमर से देखते हैं कस्टमर क्या फील करता है। मेरा नाम अभिनव है, मैं इधर ही पास में श्री राम ग्रीनफील्ड में रहता हूँ और मेरी गाड़ी में व्हील बेयरिंग का प्रॉब्लम था। गाड़ी से बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही थी जब 40 और 50 क्रॉस करती थी गाड़ी। ओके, और टेल लाइट में इशू था, कुछ बल्ब बंद थे, बल्ब नहीं जल रहे थे, इंडिकेटर ठीक से काम नहीं कर रहा था। तो मैं यहाँ पे लेके आया गाड़ी और बहुत अच्छे से रिजवान भाई ने गाड़ी फिक्स करी है और आई थिंक अभी मैं टेस्ट ड्राइव लेके देखता हूँ। वैसे इन्होंने एश्योरेंस दी है कि अच्छी चल रही है, आई होप अच्छी चलनी चाहिए। हाँ, थैंक यू वेरी मच। ठीक है सर। Reparo. We fix you flow.